इंपॉर्टेंट अपने आप में हो जाएगा कि इस मामले में अब तक 32 से ज्यादा लोग गिरफ्त में हैं, गिरफ्तार किए जा चुके हैं। मुख्य आरोपी है शुभम जायसवाल, जो फिलहाल फरार बताया जा रहा है। उसके दुबई में होने की आशंका है। उसके पिता को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, पूछताछ चल रही है उनसे। यूपी पुलिस कप सिरप तस्करी में करीब 30 एफआईआर दायर कर चुकी है अब तक, और एफआईआर कोडीन आधारित सिरप के अवैध निर्माण और तस्करी के मामले में दायर की गई है। कप सिरप तस्करी का यह पूरा सिंडिकेट 1000 करोड़ रुपए से अधिक का बताया जा रहा है। अब समझिए इसका नेटवर्क। इसी आधार पर प्रवर्तन निदेशालय ने भी अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है, या यूं कहिए कि तेज कर दी है। मामले की गंभीरता को देखते हुए पूरे गोरख धंधे की जांच के लिए यूपी सरकार ने मंगलवार को 3 सदस्यों की एसआईटी का भी गठन किया था।